হ্যালো ফ্রেন্ডস, ওয়েলকাম টু এসএস রিঅ্যাকশন চ্যানেল। আমি সৌরভ। আজকে আবার এসে গেছি নতুন একটা ভিডিও নিয়ে। আজকে একটা বেশ মজাদার ভিডিও পেয়েছি। ভিডিওটার নাম হচ্ছে পাকিস্তান পাবলিক রিঅ্যাকশনস অন KGF চ্যাপ্টার 2 ট্রেলার। মানে আমরা দেখে নেবো যে এই KGF চ্যাপ্টার 2 ট্রেলার রিলিজের পর ওখানকারই কিছু ইউটিউবার পাকিস্তানের পাবলিকদের ওপর কিছু পাবলিক রিভিউ কালেক্ট করেছেন আর কি, যে ট্রেলারের ওপর তাদের কী বক্তব্য, ট্রেলার দেখে তাদের কী লাগছে, এই ধরনেরই। তো দেখে নেব পাকিস্তানের পাবলিকরা KGF 2 ট্রেলার দেখার পর তাদের কী রিয়াকশন, তাদের মনের ভেতরে কী চলছে, তারা তাদের কী বক্তব্য, তারা এটা দেখতে চায় কি চায় না, তারা কী বলছে। অ্যাকচুয়ালি পাকিস্তানের গভর্নমেন্ট তো ইন্ডিয়ান ফিল্ম এলেই ব্যান করে দেয়, চালাতে দেয় না। তো দেখি পাকিস্তান পাবলিকদের কোনো ডিমান্ড আছে নাকি, যে এই ফিল্মটা চালাতে হবে কি হবে না, কি উচিত, মানে চালানো উচিত পাকিস্তানে কি নয়, তারা কী বলে। তো সেই ভিডিওটা নিয়েই, ভিডিওটা বেশ মজাদার হবে, তো দেখুন, আমিও দেখবো, আপনারাও দেখুন আমার সাথে, ভিডিওটা মজা পাবেন। তবে ভিডিওতে যাওয়ার আগে আবার বলছি যে আমার ভিডিওটা যদি ভালো লেগে থাকে অবশ্যই লাইক করবেন, কমেন্টে সাজেস্ট করবেন আমাকে আমার কী ধরনের ভিডিও বানানো উচিত, কী ধরনের রিয়াকশন করা উচিত, আর অবশ্যই সাবস্ক্রাইব করবেন আমার চ্যানেলটি, প্লিজ সাবস্ক্রাইব করবেন। তো চলুন ট্রেলারের দিকে এগোনো যাক, দেখে নেওয়া যাক পাকিস্তানের পাবলিকরা KGF 2 এর ওপর তাদের কী মতামত, তাদের কেমন লেগেছে। তো লেট স্টার্ট। জালিম নেক্সট লেভেল। नेक्स्ट लेवल बंदे का स्टाइल है। अभी हम कॉपी तो नहीं कर सकते यार KGF भाई, अपना रॉकी हो पर बंदा क्या कॉपी करे, लेकिन बीच में एक तो संजू बाबा भी डाल दिया है। वो मैं अब ये सोच रहा हूँ कि विलन को सपोर्ट करो कि रॉकी को सपोर्ट करो, मेरे समझ नहीं आ रही एंट्री यार। जो लोग कहना मतलब विलन वाले जो नेगेटिव रोल्स कर रहे हैं ना, वो बंदा वो बहुत लेवल। मेरा ये है कि KGF मूवी का ट्रेलर आ गया, मुझे बताएं KGF की बनने की प्राइस मतलब मेकिंग प्राइस कितनी आई है, कोई अंदाजा है आपको? 25-30 करोड़ में बनी होगी यार। साउथ इंडियन मूवी है, 10-20 करोड़ होगी, इससे ज़्यादा मैं नहीं सोचता। 20 करोड़ साउथ इंडियन मूवी, इसको ओरिजिनल प्राइस बताने जा रहा ना मेरे प्यारे भाई, KGF Chapter 1 की जो ओरिजिनल मेकिंग प्राइस है वो है पाकिस्तानी करेंसी के अंदर 192 करोड़, इंडियन करेंसी के अंदर 800 मिलियन। 800 मिलियन जी, 800 मिलियन। ये पाकिस्तानी रुपीज़ में कितने हो गए यार? पाकिस्तानी इतना मिला, मैं तो दमा यूसी में आता है यार। 192 करोड़ इसकी ओरिजिनल प्राइस है, मतलब पाकिस्तानी रुपीज़ आप इसको कन्वर्ट। ये अभी चैप्टर वन की है, अभी आप सोचें कि चैप्टर टू में इससे भी ज़्यादा हाई लेवल, कास्ट भी ज़्यादा है, तो ये तो 500-600 करोड़। आप कह रहे हैं 25-20 करोड़ में बनी होगी KGF, पाकिस्तानी मूवी समझा कितने करोड़ों में बनी? पाकिस्तानी क्या बनी, 10 लाख में बन जाती में जाते हैं। भाले बोले थे ঠিকই আছে পাকিস্তানের দিক থেকে। ভিডিওটা বেশ মজাদার হতে চলেছে দেখুন। ইন্ট্রোটা স্কিপ করে দিই, আর একটু স্কিপ করি। পাকিস্তানিদের একটা প্রবলেম আছে, ওরা ভি কে ডাব্লিউ উচ্চারণ করে, ভাইকিং কে বলছে ওয়াইকিং, যাই হোক নো প্রবলেম, দেখা যাক। अभी मूवी का ट्रेलर आया, ट्रेलर के अंदर जो मेन चीज़ें हैं वो नहीं दिखाई, और मजे की बात ये है कि अब मैं यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब में खड़ा हूँ, यहाँ से मैं आपको पता है मेरी जो थीम है, यहाँ से लोगों से प्राइस के बारे में पूछते हैं, यहाँ से लोगों से KGF के ट्रेलर का रिव्यू भी लेंगे, उनसे ये भी पूछेंगे कि अंदाजन कितने करोड़ों में KGF का चैप्टर 1 बना था और चैप्टर 2 कितने करोड़ों में बन सकता है। तो आए जरा लोगों से बातें करें, उनसे इनका पॉइंट ऑफ व्यू लें, बड़ा ही मजे का मुझे उम्मीद है वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, और इंशाल्लाह অরিজিনাল চ্যানেলে অরিজিনাল লিঙ্ক ডেসক্রিপশনে দেওয়া থাকবে, আপনারা সাবস্ক্রাইব করবেন অরিজিনাল কন্টেন্ট ক্রিয়েটরকে, আমারটাও সাবস্ক্রাইব করবেন। ললিউড ভার্সেস বলিউড, বাত করার কা তরিকা আতা নি হ্যায়, বোলনে লাগ জাতে হ্যায় জি, ইয়ে কর দেঙ্গে জি, হাম ও কর দেঙ্গে, ও ফয়সল কুরেশি আই থিংক, ও উসনে এক শো কিয়া হ্যায়, ও আল্লাহ মাফ করে, ও লড়কি কে উপর অ্যাটিটিউড আপনা দিখা রহা হ্যায় ইয়ার।
बॉलीवुड जो है अल्लाह बहुत बड़ी है, अल्लाह की कसम तो इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, बहुत बढ़िया। बात कर रहे थे टॉलीवुड की, जहाँ से KGF बाहुबली वगैरह निकलनी है, ये इंडस्ट्री कैसे इतनी ऊपर चलेगी, क्या वजह है? यार उनका बजट भी तो देखो ना, जितने बजट में बॉलीवुड की एक मूवी बनती है उतने में तो उनका एक एक्चुअली टॉलीवुड हबे ना कॉलीवुड हबे सैंडलवुड बिकॉज कनाडा कनाडा फिल्म इंडस्ट्री के कॉलीवुड बोला है আর তামিলটা হচ্ছে টলিউড। যাই হোক ভুল বলে ফেলেছেন ভাই সাহেব। बाद में आते हैं, पहले ये बताएं कि लॉलीवुड इतना पीछे क्यों रह गया, मतलब बॉलीवुड भी आगे निकल गया, टॉलीवुड भी आगे निकल गया। यार बोले देखो ना, अब उनकी वहाँ पे पंजाबी मूवीज भी होती है ना, तो उसमें होता है कि एंटरटेनमेंट के साथ साथ स्टोरी लाइन भी अच्छी होती है। हमारे यहाँ पे फोकस करते हैं कॉमेडी को। अब जितनी पाकिस्तानी मूवीज देख लें मोस्टली ये होता है कि स्टोरी लाइन बहुत हल्की होती है, जैसे वो गोल्डन कमोड था, इस तरह की स्टोरीज ले आते हैं जिसकी स्टोरी लाइन बिल्कुल बकवास होती है। उनको लगता है कॉमेडी कर दी तो मूवी चल जाएगी। इसलिए मैं तो सिर्फ यही कहूँगा कि लाइफ इज़ टू मच टू आर्ग्यू, जस्ट से आई एम एहसन खान, आई एम अ ब्रिटिश पाकिस्तानी एक्टर, आई लिव हियर एंड देयर एज वेल। बड़े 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 तेज हो आप, मुझे ये भी बताते हो मजे की बात आपसे ये है कि पाकिस्तानी मूवीज़ का अंदाजन बजट कितना होता है? यार करोड़ से भी नीचे, मैं तो कहूँगा ये, अगर आपको कहते ना कि करोड़ के अंदर भी बनी है तो वो करोड़ में भी नहीं बनी होती। ये मुख्तलिफ पाकिस्तान की पोस्ट लोकेशन पर जाते हैं, जैसे आप मोस्टली मूवीज देख लें वहाँ पे मैकडॉनल्ड्स की स्पॉन्सरशिप है, इनके पास मैकडॉनल्ड्स की ब्रांचेस पे बैठ के शूट कराते हैं। इस तरह की चीज़ें होती हैं कि भाई इनके पास वो प्रॉपर नहीं है कि एक पूरा सेट लगाए जिसके अंदर इनकी क्या कहते हैं दिनों की मेहनत हो, उस सेट को देख के पता चले। जैसे हमारे बॉलीवुड की मूवीज हैं, जैसे बाहुबली है, कितनी बड़ी बजट की फिल्म है, ट्रिपल आर आई है अभी, বাহুবলী ট্রিপল আর এগুলো বলিউডের নয় ভাই, এগুলো টলিউডের তামিল। কে বোঝাবে? যাই হোক यार, साउथ इंडियन मूवी है 10-20 करोड़ होगी, इससे ज़्यादा मैं नहीं सोचता। 20 करोड़ साउथ इंडियन मूवी क्या भी सकते, क्योंकि हमें तो पता है ना बॉलीवुड के बारे में, पता है बॉलीवुड का हम देखते हैं सलमान खान एक मूवी, कोनो आइडिया ही नहीं कत खर्चा है बा कत खर्चा करा है फिल्म में, मानो तो कोनो आइडिया ही नहीं। चले जाए मतलब कि 10-20 करोड़ तो कम यार, 30 करोड़ की भरी होगी। आप देखिए सलमान खान का लेवल है, ये देखे मैंने इसकी फैन हूँ, मैंने पहनी है। लेकिन जो आप कह रहे हैं साउथ इंडियन मूवी, उनका बजट लो होता है, उनका बजट लो होता है। पाकिस्तानी मूवी का कितना बजट होता है? पाकिस्तान কোনো আইডিয়াই নেই। সাউথের মুভির বাজেটই সব থেকে হাই হয় বলিউডের থেকে, বলিউডের থেকেও হাই হয়, কী বলা যাবে বেচারা। এই জন্যই পাকিস্তান এই অবস্থা, না তো কোনো কনসেপ্ট আছে, না তো কোনো আইডিয়া আছে, যার জন্য দেশও পিছনে পড়ে রয়েছে, ললিউডের এলো এলো হচ্ছে। यार पाकिस्तानी बन जाती होंगी मैक्सिमम 1 करोड़, इससे ज़्यादा मैं 1 करोड़ मैक्सिमम 1 करोड़, मतलब 10-20 लाख लेता है वो। बनने की प्राइस मतलब मेकिंग प्राइस कितनी आई है, कोई अंदाज़ा है आपको? यार देखा जाए तो देखो अभी RRR जैसे 300 करोड़ के अंदर बनी है, तो मुझे जहाँ तक लगता है ना कि KGF उससे भी ज़्यादा हाई लेवल होगी इस वाली पहले पार्ट में, इतनी ज़्यादा मेरे हिसाब से नहीं हुआ होगा, लेकिन राउंड अबाउट फिर भी 150 करोड़ के आसपास तो हो गई। 100 करोड़ आपने बताया, कितने करोड़ों में बनी होगी ये जो साउथ इंडिया ने मूवी बनाई है? 25-30 करोड़ में बनी होगी। 25-30 करोड़ में, मतलब 25-30 करोड़, वैसे हमने सुनने में आता सलमान खान ही कोई आइडिया ही नहीं करोड़ लेता होगा मुझे क्या पता। लेकिन मुझे ये बताएं कि आप कह रहे हैं 25-20 करोड़ में बनी होगी KGF, कितने करोड़ में बनी? ठीक कहा था वो, की कोड़ा जानते 10 लाख में बन जाती उसमें क्या, इधर झुग्गी में जाते हैं अगले वीडियो बना लेते। मैं आपसे फिर भी कहूँगा आप थोड़ा सा मार लो, मैं कोई थोड़ा सा ऊपर चले जाओ 25 से। यार आप 35 करोड़ फाइनल, बस 35 करोड़ में भी लॉक करवा दिया। मैं जो आपको ओरिजिनल प्राइस बताने जा रहा हूँ ना मेरे प्यारे भाई, सेट बनाते ही 35 करोड़ बेसि खर्चा है एकटा सेट बनाते। KGF चैप्टर 1 की बोल छे मेकिंग प्राइस है वो है 800 मिलियन इंडियन रुपीस में KGF का पहला चैप्टर बना। 800 मिलियन? हां जी 800 मिलियन। ये पाकिस्तानी रुपीस में कितने हो गए यार? पाकिस्तानी इतना मिना, मैं तो दमा यूसी में आता है यार। ये अभी चैप्टर 1 की है, अभी आप सोचेंगे चैप्टर 2 में इससे भी ज़्यादा हाई लेवल, कास्ट भी ज़्यादा है, तो ये तो 500-600 करोड़ टपे। KGF में आपको बेस्ट पार्ट क्या लगता है, मतलब क्या चीज़ है जो आप कहते हैं पसंद आ? देखो हम लोग पहले भी साउथ की मूवीज़ देखते हैं, यश का जो करेक्टर है ना, यश का जो करेक्टर जो हम पहले भी साउथ मूवीज़ में देखते हैं, वो एक लवेबल बॉय की तरह का होता है, लेकिन इसके अंदर उसकी पर्सनैलिटी उभर के आती है। जैसे वो मे आई कम इन वाला डायलॉग हो गया, जो अभी जो ट्रेलर में वॉयलेंस वाला डायलॉग है, उसको देख के बदलता है कि यार कोई बंदा है वाकई। पाकिस्तानी करेंसी के अंदर 192 करोड़, इंडियन करेंसी के अंदर 800 मिलियन। दूर हो जाओ मतलब कि
800 मिलियन तो भी देखी मैं देखी हूं मैं थे हुंदा पल आंदा की मतलब है ए पुष्पा अभी बात हो रही है केजीएफ की आपको पुष्पा मतलब पुष्पा की भी दीवान ओ बड़ा लहरा पुष्पा का स्टाइल ए पुष्पा कंदा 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 ए पुष्पा মানে এগুলো থেকে বোঝাই যাচ্ছে পাকিস্তানিরা কি লেভেলের ইন্ডিয়ান সিনেমা দেখে, বলিউড হোক সাউথের হোক যাই হোক, কিন্তু বেচারা এদের সিনেমা কেউ দেখে না, ওরা নিজেরাই দেখে না পাকিস্তানের সিনেমা, কি আর বলা যাবে। यार अब बाकी आ रही है आपको पता है किसकी मूवी है कहाँ से की मूवी है यार ये मुझे ज्यादा नहीं पता लेकिन मैं यश का फैन हो गया था जब मैंने केजीएफ देखी थी ये इंडिया की मूवी है इंडिया की मतलब इंडिया मूवीज में तो ना आगे कैसे निकल गया यार ये अब हमें भी नहीं पता हमने साथ स्टार्ट किया था लेकिन देखें जो निकल गया वो निकल गया भाई कमाल ऐसी सीन लगा বলবা কি করে বেরিয়ে গেছে কারণ ইন্ডিয়া নিজের ডেভেলপমেন্টের দিকে খেয়াল দেয় আর এই ভাইরা তো টেরোরিজমের দিকে হ্যাঁ কীভাবে ইন্ডিয়ার সাথে অস্ত্রে শস্ত্রে কীভাবে কম্পিটিশন করবে সেসব দিকে এদের নজর তো ডেভেলপমেন্ট কী করে করবে কি আর বলবো দেখা যাক সিরিয়াসলি বলছি আমার রোস্ট করার কোনো ইচ্ছা নেই কিন্তু আমার পাকিস্তানিদের রোস্ট করতে হেভি লাগে মানে ওদেরকে জাস্ট ধুয়ে দিতে আমার দারুণ লাগে কেউ ধুলেও ভালো লাগে আমার নিজেরও ধুতে ভালো লাগে কেন জানি না মানে শত্রুতা বলবো না ওরা ওদের মানে ওদের চিন্তাভাবনাটাই এরকম ওদের চিন্তাভাবনা শুনলেই না নিজের মনের ভেতরে একটা কীরকম মানে হতে থাকে একটা কাতুকুতু আসে মনে হয় জানে কিছু একটা বলি কিছু একটা বলি রোস্ট করি এরকম কী করা যাবে সরি হ্যাঁ मतलब किस लेवल पर रेट कर सके यार मैंने इसको टॉप पे रेट किया मैं शुरू में मैं नहीं देख रहा था पहले क्योंकि मैंने जो ट्रेलर देखा मैं वो बड़ी फास्ट एक प्रॉपर मूवी है जो बड़ी तेज़ चलती है जो तमिल मूवी होती है आपकी बहुत तेज़ चल रही होती है जब मैंने देखी है मैं दो मिनट हैरान हूँ कि मैंने इस लेवल की मूवी तक बॉलीवुड में देखी नहीं है तो वो बड़ा शानदार सीन था तो मैं तो उसको टॉप रेट पर डाल दिया मैं उसी टाइम मैं अभी तक नगा लगाई यूट्यूब पर आप भी हैं मैंने लाइक वीडियोज़ में रखा होता उसके गाने वगैरह के जी एफ के वो इवन म्यूज़िक भी रखा होता उसका मैंने वो मोटिवेट करता रहता है मोटिवेट आपको करता है मुझे ये बता दीजिए लॉलीवुड अपना पाकिस्तान का इतना पीछे क्यों रह गया बॉलीवुड तो आगे निकला था टॉलीवुड साउथ का भी आगे निकल गया यार यकीन लॉलीवुड किसी नाम से रखा हुआ मेरा कारण है और तो कुछ नहीं कह सकते लेकिन ये है कि अभी कुछ ना कुछ कर रहे हैं अभी ड्रामा सीरीज में घुसे हुए हैं और मूवी से भी बेहतर कर रहे हैं तो इंशाल्लाह भी होगा ठीक है सर मुकाबला किया जाए टॉलीवुड से तो आप किसको प्रेफर करें यार अगर बॉलीवुड टॉलीवुड को देखना है अभी अभी बॉलीवुड आ गई है मतलब बाहुबली के जो जैसी और मूवीज आएंगी तब आएंगी आहिस्ता आहिस्ता तो फिर ये कुछ बनेगा अभी ये चैप्टर टू आया है अभी इसकी हाइप मची हुई है तो देखते हैं क्या होता है ये शायद फाड़ फूड के रख भाई जान आपने देखा के जी एफ का ट्रेलर जी अच्छा ट्रेलर था अच्छा ट्रेलर था मुझे ये बताएं कि के जी एफ का पार्ट वन कैसा था कैसे रेट करते हैं पार्ट वन तो लोगों ने पसंद किया रेटिंग भी अच्छी थी तो इंशाल्लाह पार्ट टू भी अच्छा होगा पार्ट टू भी सबसे फेवरेट करेक्टर आपका कौन सा है ट्रेलर के अंदर जो आपने देखा रॉकी इज माय फेवरेट संजू बाबा नहीं पसंद आया वो भी अच्छा है लेकिन रॉकी मेरा फेवरेट रॉकी आपका फेवरेट रॉकी का कोई स्टाइल आपने अपनाया नहीं अभी तक जो हर कोई फॉलो करता है उसको पाकिस्तान के अंदर उसका स्टाइल को गेटअप को इंशाल्लाह अगर टू चैप्टर आगे बढ़ा तो इंशाल्लाह हम लोग भी अपनाएंगे मतलब कितनी देर से आप डेस्परेट थे इसके दूसरे पार्ट के इंतजार के लिए मतलब बड़ी देर कर दी 4 साल गुजर गए इस मूवी का पार्ट बड़ा लेट आ रहा है नहीं ज़्यादा से ज़्यादा 2 साल होने चाहिए थे क्योंकि मूवी अच्छी थी और आगे भी होना चाहिए इसके पार्ट 3 आए 4 आए मैक्सिमम मतलब आप फायर को तो और तर पा दोगे आपने कितना डेस्परेटली वेट किया था इसके अगले पार्ट यार मैं तो यकीन माने मैं उसी टाइम शुरू हो गया मैं कह रहा चैप्टर 2 अभी निकालो तो ये सीन था अभी ये ना हो कि हैरी पॉटर जैसा हो जाए कि भाई 2 साल बाद एक पार्ट आ रहा है 2.5 साल बाद एक पार्ट आ रहा है बस ये ना हो तो शुक्र है अभी ट्रेलर रिलीज़ हो गया पहले टीजर था आई थिंक तो उन्होंने जल्द से जल्द ट्रेलर लगा लिया ये है कि अब देखो अगर ये एंड करते हो ठीक है एंड नहीं करते और अच्छी बात है चैप्टर 3 भी बहुत मज़े का यकीन करें मतलब काफ़ी लेट किया उन्होंने कोरोना की वजह से लेकिन जो है ना वो बहुत ही मज़े का होने वाला है
आपकी मूवी होने वाली है। बेस्ट पार्ट क्या था आपको, क्या लगा? जो लास्ट मूवी का था ये इस ट्रेलर के अंदर, यार संजू बाबा की एंट्री यार, जो लुक है ना, मतलब विलन वाले जो नेगेटिव रोल्स कर रहा है ना वो बंदा, वो बहुत लेवल के हैं, लेकिन इसमें जो उस बंदे की लुक है ना वो मतलब कह सकते हैं कि नेक्स्ट लेवल है। विलन को सपोर्ट कर रहे हो कि रॉकी साहब हीरो को? भाई विलन विलन है यहाँ पे, संजू बाबा के फैन आ गए, मतलब क्या वजह रहेगी, मतलब वाइकिंग का स्टाइल उन्होंने अपनाया, हमें पहचाने भी नहीं जा रहे। मूवी को अगर देखा जाए ये बहुत हाई लेवल की मूवी है, लोग कह रहे हैं बाहुबली से भी बड़ी मूवी है, क्या वजह है जो मूवी कितनी हाई ज्यादा होगी? यार देखें, जिस तरह बाहुबली का उन्होंने पार्ट वन रोका कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, ठीक है, उसकी मतलब एक हाइप क्रिएट कर दी, लोगों को एंटिसिपेशन हुई कि यार क्या स्टोरी रही होगी, तो इसी तरह उन्होंने एक जर्नी दिखाई है, लेकिन उसका जो आगे वाला पार्ट है ना जिसमें वो रूल करता है, ठीक है, वो उन्होंने अभी तक नहीं दिखाया, तो इसमें वो दिखाएंगे, उसकी एक एंटिसिपेशन है। कितने हाई लेवल की रेट करता है हॉलीवुड की मूवी से कंपेयर करें इस केजीएफ को, तो क्या लेवल की है उन लेवल, उनके लेवल की चलेगी? यार देखें, वो एक अलग लेवल है हॉलीवुड वाला, मतलब उनकी मूवीज़ तो बहुत ज़्यादा मज़े की होती है ना, लेकिन अगर आप बॉलीवुड में कंपेयर करें तो आप कह सकते हैं कि अब ये जो आएगी ना ये सारे रिकॉर्ड तोड़। हाँ चलो, वीडियो तो शेष हो गया, बेस मजेदार लगलो, मैंने पाकिस्तानी देर এই ধরনের কথাবার্তা, এই ধরনের রিয়াকশন দেখতে না বেশ ভালো লাগে, মানে কিছু লোকজন আছে বেশ বুঝে শুনে কথা বলে, কিছু খুব সংখ্যাটা খুব কম, পাকিস্তানের লোকজন বুঝে শুনে কথা বলে সংখ্যাটা খুব কম, ম্যাক্সিমাম লোকই ভুলভাল বলে। তো যাই হোক, এখানে মোটামুটি সবাই পজিটিভ রিয়াকশনই দিল, কিন্তু কয়েকজন যাদেরকে জিজ্ঞেস করা হয়েছিল যে বাজেট কী হতে পারে মুভির, তো বলল 20-25 কোটি 30 কোটি, যাই হোক, তো তাদের আইডিয়া ছিল না বেসিক্যালি, ঠিক আছে, না থাকারই কথা, কারণ অলরেডি তো পাকিস্তানের সাথে ভারতের সাপে নেউলে সম্পর্ক, তো ঠিক আছে, নো প্রবলেম। কিন্তু বাকি মুভি সম্পর্কে প্রত্যেকেরই একটা পজিটিভ ধারণা রয়েছে, আশা করছি KGF 2 পাকিস্তানেও রিলিজ করবে, যদি না করে তো মানে মনে হচ্ছে লোকজন ওখানে বিদ্রোহী করে দেবে এরপরে, মানে যা ক্রেজ দেখলাম পাকিস্তানে KGF 2 নিয়ে, তো আশা করছি পাকিস্তানেও রিলিজ করবে, KGF 2 পাকিস্তানিরাও দেখবে, এনজয় করবে, নো প্রবলেম। আর বাকি এখানে রিভিউ দেখলাম বেশ ভালো লাগলো, আপনারাও দেখুন, আপনাদেরও ভালো লাগবে, আমার এই ভিডিওটা দেখুন, আমার সাথে দেখুন, বাকি আর কি বলবো, এটা নিয়ে আর তো এটাকে অ্যানালাইজ করার মতো তো আর কিছু নেই, যাক বেশ মজা লাগলো। তো আমার ভিডিও যদি আপনাদের ভালো লাগে থাকে লাইক করবেন, কমেন্টে আমাকে সাজেস্ট করবেন নতুন নতুন ভিডিও, আপকামিং ভিডিও, বাংলাদেশি বন্ধু যারা আছেন তারা বাংলাদেশের কিছু ভালো ভিডিও থাকলে, মিউজিক ভিডিও হোক, ফিল্ম রিলেটেড হোক, ট্রেলার মুভি ট্রেলার রিয়াকশন বা রিভিউ হোক সাজেস্ট করবেন, আমি অবশ্যই দেখব মিউজিক ভিডিও হলেও। আর সাবস্ক্রাইব করবেন আমার চ্যানেলটি অবশ্যই, বেল আইকনটিও প্রেস করবেন যাতে আমার সমস্ত ভিডিও নোটিফিকেশান পেয়ে যান। তো আমার সঙ্গে জুড়ে থাকুন, সকলে সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন, গরমে প্রচণ্ড গরম পড়েছে তো গরমে সুস্থ থাকবেন অবশ্যই, সুস্থ রাখবেন নিজেকে। তো চলুন, আজকের মতো ভিডিও এখানেই শেষ করলাম, টাটা।